बच्ची सोती है और ये आके ले जाता है और उसके बाद उसकी माँ को देख लेती है और वो बहुत चिप चिप कर रोती है। फिर वो भाग जाता है और ये देखने वालों का बच्चा जाता है और ये देख लेना बच्चा तो बचा लेगा इसको। आप लोग देख सकते हैं, ये देखो जब वो उसके सामने खड़ा हो जाता है तो उसको मारता है, लड़ाई होती है दोनों में और उसके बाद वो आखिर में बच्चा लेके ही चला जाता है तो बच्चे को बचा लेते हैं। ऐसे लोग दुनिया में बहुत कम और वो बच्चा रोने लगता है बहुत तेज और बाद में डॉक्टर आते हैं और चलाते हैं और उसको दूर भगा देते हैं और बच्चा उसकी माँ के पास करके और दोनों हैप्पी हो जाते हैं। आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें।